Good morning students, how are you बेटे? I hope you will be good. बेटे लास्ट वीडियो में हमने आपके साथ ओ की साउंड को शेयर किया था, है ना बेटा? आई थिंक आप वो अपने अच्छे से कर ली होगी. इजी है ओ साउंड. एंड टुडे वी आर रीडिंग साउंड ऑफ यू. यू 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 की साउंड है बेटा अ साउंड. हिंदी का स्वर अनार. यू की साउंड फोनिक साउंड क्या है बेटा? ओके, लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल बेटे आप डेट मेंशन करेंगे 16 अप्रैल 2021 एंड योर क्लास इज फर्स्ट. होमवर्क राइट कीजिए आप. सब्जेक्ट इंग्लिश. आवर सब्जेक्ट इज इंग्लिश. ठीक है बेटे, आपने ये प्रॉपरली मेंशन करने हैं डेट, क्लास, सब्जेक्ट एंड होमवर्क. ओके. एंड साउंड ऑफ यू. यू मीन्स अ. फोनिक साउंड ऑफ यू अ हिंदी का हमारा पहला वर्ण है. स्वर अनार, तो इसकी शॉर्ट साउंड है. यू की साउंड कैसे आएगी बेटा? ओके, लेट्स स्टार्ट. व्हाट इज दिस? दिस इज अ जग. जग की पिक्चर है ना बेटा ये, तो हम इसको कैसे साउंड करेंगे? रीड कीजिए. ज यू जी. जग. ज अ ग. जग. ज अ ग. जग. नेक्स्ट पिक्चर इज सन. सूरज. सन को हम क्या कहते हैं हिंदी में? सूरज. सन. S U N. सन. स अ न. सन. ओके बेटे, समझ में आ रही है आपको? आपने मैम के साथ साथ रीड करना है. जैसे मैम रीड करवा रहे हैं आपने वैसे ही मैम को फॉलो करना है. ओके बेटा. दिस पिक्चर इज द हट. हट क्या होती है बेटा? झोपड़ी. हट मीन्स झोपड़ी. H U T. हट. ह अ ट. हट. ह अ ट. हट. बेटा ये आपने फोनिक साउंड के साथ रीड करना है, जिससे क्या होगा, आप बहुत इजीली रीड करना जल्दी सीख जाएंगे. ओके, विथ फोनिक साउंड आप रीड करेंगे तो बहुत अच्छे से वर्ड्स की साउंड्स आपको क्लियर होगी और आप बहुत अच्छे से रीड करना सीख जाएंगे. ओके बेटा. दिस इज अ कप. कप. C U P. कप. क अ प. कप. दिस पिक्चर इज अ टब. टब पता है ना आपको? बाथरूम में टब होता है, आप नहाने के लिए यूज़ करते हैं, अदर वॉशेस क्लोथ्स के भी लिए यूज़ करते हैं. टब. ट टी यू बी. टब. ट अ ब. टब. ट अ ब. टब. ओके बेटे. दिस इज अ नट. नट क्या होता है बेटा? अखरोट. सभी को पसंद है खाने? खाने अच्छे लगते हैं सभी को? फेवरेट है आपके? अखरोट. अखरोट खाते हैं हम, हमारे माइंड को स्ट्रॉन्ग करता है, मेमोरी को शार्प करता है. ठीक है. अखरोट. नट. न एन यू टी. नट. न अ ट. नट. दिस पिक्चर इज अ, किस चीज़ की पिक्चर है ये बेटा? बग. बग. बी यू जी. बग. ब अ ग. बग. ओके स्टूडेंट्स, तो बेटे हमने आज ये 1 2 3 4 5 6 7 पिक्चर्स हमने साउंड ऑफ यू
अ की साउंड की हमने 7 पिक्चर्स को रीड किया है, तो आपने मैम के साथ एक बार फिर से रीड करना है। लेट्स स्टार्ट। रीड अगेन। ज अ ग जग, स अ न सन, ह अ ट हट, क अ प कप, ट अ ब टब, न अ ट नट, ब अ ग बग। इज इट क्लियर? सभी को बेटा साउंड आई थिंक क्लियर हो गई होगी। तो आपने सभी ने नीट एंड क्लीन अपनी नोटबुक में राइट करना है बेटा, और उसको रीड करना है। ओके, नाउ हैव अ नाइस डे ऑल ऑफ यू।